तोता और उसका छोटा बच्चा सुबह सुबह उठकर मेहनत से एक ट्रैक्टर भर ईंटें लेकर आते हैं। डेजर्ट की गर्मी में दोनों मिलकर अपने लिए एक प्यारा सा घर बनाने लगते हैं। बड़ा तोता दीवारें खड़ी करता है, जबकि छोटा तोता उसे ठंडा जूस पिलाकर हौसला बढ़ाता है। कुछ दिनों की मेहनत के बाद उनका खूबसूरत घर तैयार हो जाता है। फिर वे बाजार जाकर एक बड़ा मुलायम सोफा खरीदते हैं और घर में रख देते हैं। अगले दिन वे एक आरामदायक बेड भी लाते हैं। शाम होते ही दोनों तोते बेड पर लेटकर खुश होकर सो जाते हैं। तोते के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो